أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام والاحتمال قبر الأيوب وروي أنه قال في العبارة عن هذا المعنى أيضا المسالمة خبئ الأيوب ومن رضي عن نفسه كثر الساخط عليه. ہماری گفتگو پہلے حصے میں جو ہوئی تھی جو ایک مثالی معاشرے کے لیے امام نے کچھ چیزوں کو ذکر کیا کہ ایک سماج، ایک انسان، ایک خانوادہ، ایک فیملی کیسے اچھی ہو سکتی ہے. جب امام نے دو چیزوں کی طرف اشارہ کیا، وہ پہلی چیز یہ تھی کہ کسی بھی انسان کو، عاقل انسان کو، اس کی عقل مندی اسی وقت سمجھی جائے گی کہ جب وہ اپنا راز کسی دوسرے کے حوالے نہ کرے. اور اگر کسی سے وہ دوستی کرنا چاہتا ہے، ہر انسان اس دنیا میں پریشان ہے کہ جو اس سے ملے وہ ہمیشہ اس کا گرویدہ ہو جائے، ہمیشہ اس کا عاشق ہو جائے. ہر فیلڈ میں لوگ چاہتے ہیں کہ جو بھی ہم سے ملاقات کرے وہ ہمارے ساتھ ہمیشہ رابطہ بنائے رکھے. امام نے ارشاد فرمایا، جو بھی کشادہ روئی کے ساتھ، چہرے پہ مسکراہٹ کے ساتھ اگر کسی سے ملتا ہے تو وہ خود بخود سامنے والا اس کی اس چہرے کے ری ایکشن کی بنیاد پر اس کا ہمیشہ کا دوست بن جاتا ہے اور ہمیشہ کے محبت کے جال میں وہ آ جاتا ہے. تو اگر کسی کو اپنی طرف بلانا ہے تو چہرے پہ مسکراہٹ کو رکھنا یہ بہت اہم ہے. اور آج جس چیز پر امام ارشاد فرما رہے ہیں، اسی حکمت کے آگے کے حصوں میں امام نے فرمایا، والاحتمال قبر العیوب، تحمل اور بردباری عیوب کی قبر ہے. تحمل اور برداشت یہ عیوب کی قبر ہے. یا ایک دوسری جگہ امام نے المسالمت خبئ العیوب، مسالمہ یعنی صلح، صفائی، دوستی عیوب کو چھپانے کا بہترین ذریعہ ہے. آج ہماری گفتگو آخر کے یہ دو تین حصوں پر ہوگی. امام نے فرمایا تحمل اور بردباری عیوب کی قبر ہے، یا دوسری جگہ امام نے فرمایا صلح و صفائی عیوب کو ڈھانپنے کا بہترین ذریعہ ہے. آیت اللہ العظمیٰ خوئی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، جس طرح قبر اپنے اندر بدبودار، جس کی بدبو اور اس سے پھیلنے والی بیماریوں کو چھپائے رکھتی ہے، قبر کیا کام کرتی ہے؟ قبر کا کام ہی یہی ہے نا کہ اس کے اندر جو بھی چیز جاتی ہے وہ اس بدبو کو یا وہ بدبودار شے کو باہر نہیں آنے دیتی، اور اس سے پھیلنے والی بیماری کو بھی وہ زمین کے اوپر آنے نہیں دیتی، فضا کو مسموم ہونے سے محفوظ رکھتی ہے. اسی طرح تحمل اور بردباری اور برداشت بھی بد زبانیوں، بد رفتاریوں، بد اخلاقیوں سے اسلامی معاشرے کو محفوظ رکھتی ہے. اس لیے مولا نے اسے عیوب کی قبر سے تعبیر فرمایا ہے. بہت سے لوگ ہیں جن کے عیوب ہیں، بہت کم افراد ایسے ہیں جو عیوب سے خالی ہوں. اور اگر ہم کسی کے عیب پہ نظر انداز یا چشم پوشی سے کام کر رہے ہیں تو جو فساد اور فتنہ بڑھنے والا ہے وہ وہیں دفن ہو گیا. وہ کس چیز سے دفن کیا جا سکتا ہے؟ اس کے مقابلے میں غصے کے ذریعے نہیں، اس کو ایک دوسرے سے جھگڑے کے ذریعے نہیں، بلکہ دفن کرنے کا بہترین ذریعہ کیا ہے؟ اسے برداشت کیا جائے، اس کو سمجھا جائے، اس پہ تحمل کیا جائے، اس کو چھپایا جائے، پھر بات ہی آگے نہ بڑھے گی. مگر یاد رہے، ان عیوب کی بات ہو رہی ہے جس سے معاشرے میں فساد پھیلتا ہے. تحمل اور بردباری ایک معاشرے میں صلح و امنیت برقرار رکھنے کے لیے نہایت ہی ضروری ہے، کیونکہ جرائم کی بہت بڑی تعداد اگر آپ دیکھ لیجئے، آج جرم زیادہ سے زیادہ بڑھتا جا رہا ہے. مثلا بیوی کی شکایت شوہر سے، اگر ایک دوسرے کو نظر انداز انسان کرنا، بہت سی چیزوں کو نظر انداز کرنے کی ضرورت ہے. ماں باپ کا اولاد کے حوالے سے نظر انداز کرنے کی ضرورت، ہاں جہاں
असल तरबियत पर ख़तरा है, वहाँ ज़रूर उसकी तरबियत करें, उसको ज़रूर बताएं, मगर बहुत सी चीज़ों के ऊपर तहम्मुल की ज़रूरत है, बर्दाश्त की ज़रूरत है, वक्त लगता है, बहुत सी चीज़ों को समझाने के लिए वक्त देने की ज़रूरत है। वक्त जैसे ही उनको मैसर होगा वो चीज़ें समझ में आ जाएंगी। ज़्यादातर जुर्म जो पाए जा रहे हैं उसकी असल वजह है कि लोगों के पास तहम्मुल और बर्दाश्त की सलाहियत ख़त्म हो गई। सब्र का एक मफहूम ये भी है कि ताकत होने के बावजूद भी आप इतना बर्दाश्त की सलाहियत रखते हैं कि एक माशरा जो मिल के चल रहा है वो फसाद में तब्दील ना हो। बहुत से घर के मसाइल ऐसे हैं कि जिसमें थोड़ा सा अगर सास या बहू या घर वाले थोड़ा सा अपनी ज़बान पर कंट्रोल कर लें, बर्दाश्त करने की सलाहियत पैदा कर लें, बहुत से मसाइल आसान हो जाएंगे। इंसान मासूम तो नहीं है, उससे कोई भी गलती हो सकती है, बस एक दूसरे की गलतियों को तहम्मुल के ज़रिए नज़रअंदाज करें, उस पर पर्दा डालने की कोशिश करें, नहीं तो नई नई दुश्मनियाँ जन्म लेंगी। नतीजे में सुलह अमनियत माशरे में कायम नहीं हो सकता। अगर तहम्मुल और बर्दाश्त की सलाहियत ज़्यादा होगी तो माशरे में सुलह अमनियत ज़्यादा पाया जाएगा। अगर आज हमारे माशरे में नफ़रतें, दुश्मनियाँ, लड़ाई, झगड़े, कत्ल, गारतगरी, दहशतगर्दी, ये जितनी भी चीज़ें आम हो रही हैं उन सब की एक बुनियादी वजह हमारे माशरे में तहम्मुल और बर्दाश्त का ना होना। छोटी छोटी बात पर लोग झगड़ा किए जा रहे हैं, छोटी छोटी बात पर एक दूसरे से फसाद किए जा रहे हैं, लड़ाइयाँ किए जा रहे हैं। अगर सामने वाले ने, अगर एक बड़े ने एक बच्चे को डांट दिया तो अब यहाँ तहम्मुल और बर्दाश्त की सलाहियत लानी चाहिए। दो बड़े आपस में अगर किसी बात पर गुफ्तगू कर रहे हैं तो शायद तहम्मुल और बर्दाश्त की बुनियाद पर, मुझे अभी आपकी बात समझ में नहीं आ रही है, मैं ठंडे दिमाग से सोचूंगा, ज़रूर समझ में आएगी, और मसला फिर तहम्मुल और बर्दाश्त की बुनियाद पर लड़ाई तक नहीं पहुंचेगा। अगर वालिदैन और औलाद में तहम्मुल ना हो तो नफरतें जन्म लेगी। अगर मियां बीबी में तहम्मुल ना हो तो रोज रोज का झगड़ा फिर तलाक तक, फिर कचहरियों तक पहुंचा जाएगा और कचहरी और अदालतों का चक्कर लगाना पड़ेगा। अगर उस्ताद शागिर्द में तहम्मुल ना हो तो तालीमी निजाम का जनाजा निकल जाएगा। अगर अपने हम नौ इंसानों की छोटी मोटी गलतियों पर तहम्मुल का मुजाहरा ना किया जाए तो नफ़रतें, लड़ाई, झगड़े, चोरी, डकैती, कत्ल गारत गरी का बाजार गर्म होता चला जाएगा। अगर आलिम दीन के पास तहम्मुल ना हो तो वो अपने हर मुखालिफ पर कुफ्र के फतवे लगाकर वाजिबुल कत्ल करार देगा। यहीं से फ़िरका वारियत, यहीं से तकफीरियत, यहीं से मजहबी दहशतगर्दी की लानत माशरे के दामनगीर हो जाएगी। फिर देखते ही देखते बच्चे यतीम हो जाएंगे, सुहाग उजड़ जाएंगे, बाजारों में रौनक ख़त्म हो जाएगी, मस्जिदें वीरान हो जाएंगी, बस्तियाँ उजड़ जाएंगी। आदम के बेटे और हव्वा की बेटी को हर जगह आग और खून के अलावा कुछ देखना नसीब नहीं होगा। क्यों? इसलिए कि अगर तहम्मुल खत्म हो गया, माशरा फासिद हो जाएगा, माशरा बर्बाद हो जाएगा। लिहाजा तहम्मुल और बुर्दबारी एक ऐसी नेमत है कि जिसके छिन जाने से बहुत सी नेमतों से हम महरूम हो जाएंगे। बस अपने अंदर तहम्मुल पैदा कीजिए ताकि बेहतरीन जिंदगी गुजार सकें। और चौथे मरहले में इमाम ने फरमाया, खुद पसंदी के हवाले से इमाम ने फरमाया, जिस शख्स ने खुद पसंदी को इख्तियार किया उसके दुश्मन ज़्यादा होंगे। क्योंकि कोई भी इंसान खुद पसंद शख्स को पसंद नहीं करता, उसको देखकर चेहरा बदल देता है, लिहाजा लोग उसके दोस्त बनने के बजाय दुश्मन बनते हैं। अलबत्ता खुद पसंदी और खुद एतमादी में फ़र्क है, याद रहे, खुद एतमादी और खुद पसंदी में बहुत फ़र्क है। क्योंकि खुद एतमादी अपनी कुव्वतों पे भरोसे का नाम है, जबकि खुद पसंदी अपने आप को हर चीज़ में बाकमाल समझने का नाम है और दूसरों को नीचा दिखाने का नाम है। दूसरे अल्फाज में, खुद को खताओं से पाक और मासूम समझने का नाम है, बाकी सारे लोगों को अपने से कमतर और मायूब समझने का नाम है। लिहाजा ऐसा इंसान हर जगह अपनी तारीफ खोजेगा। मौला फरमाते हैं, नापसंद तरीन सच्चाई इंसान का अपनी तारीफ करना है।
इंसान जब तारीफ की भीख मांगता रहता है, जब तारीफ के पीछे पड़ जाता है खुद की तारीफ करवाने के लिए, तो इसका मतलब यह है कि ये वो नापसंद तरीन चीज है जिससे इंसान को दूर रहना चाहिए। खुद पसंदी इंसान को बर्बाद कर देती है। क्यों बर्बाद कर देती है? इसलिए कि जब अपने अंदर कोई ऐब नहीं देखता, इसलिए वो उयूब से दूर रहने की कोशिश नहीं करता, नतीजे में उयूब से भर जाता है, खुद को अच्छा समझता है, और हालांकि सबसे ज्यादा उसके अंदर ऐब पाए जाते हैं और वो उन ऐब को दूर भी नहीं कर पाता, खुद सबसे बेहतर और सबको सबसे कमतर समझता है, इसलिए हर कोई उसके साथ बैठने उठने से परहेज करता है। मौला फरमाते हैं, वहशतनाक तरीन तन्हाई खुद पसंदी है, खुद को सबसे अकलमंद समझता है, दरहाली के लोग उसे सबसे बड़ा बेवकूफ समझते हैं। मौला फरमाते हैं, खुद पसंदी बेवकूफी का सर है, खुद को सबसे बरतर और बेहतर और सबको खुद से कमतर समझता है, इसलिए वो बजाय इसके कि तरक्की की राहें तय करता, तनज्जुली और पस्ती की तरफ चला जाता है। आपने फरमाया, उजबो खुद पसंदी तरक्की और पेशरफ्त को रोकती है। खुद पसंदी के मुकाबले में तवाज़ो और इनकसारी है। मुतवाज़े और मुनकसरुल मिजाज इंसान तरोताज़ा छड़ी के मानिंद है। खुद पसंद इंसान खुश्क छड़ी की तरह है। मतलब क्या है? तरोताज़ा छड़ी हर पेचो खम और नशेब फराज वाले सांचे में ढल जाती है। जैसे उसकी तबलीग, जैसे उसकी इसलाह, जैसे उसने अपने आप को समझा कि हाँ मेरी ये गलती है, इसे सही होना चाहिए, तो वो तरोताज़ा लकड़ी की तरह होता है कि जो हर शेप में ढल जाता है। लेकिन खुश्क छड़ी ज़िंदगी के पेचो खम और नशेब फराज के सामने कुछ देर तो मुकावमत और ठहर पाता है, फिर जिंदगी की नासाजगरियों के सामने ताब न लाते हुए एक वक्त ऐसा आता है जहां पर सख्त होने की वजह से वो लकड़ी टूट जाती है। बस इंसान को अपने अंदर एक लचक रखनी चाहिए कि अगर गलती हो तो उसको वो सुधार ले, और अगर वो लचक उसके अंदर ना हुई तो वो अकड़ने की बुनियाद पर ख़ुद को समझेगा कि बहुत अकड़ के चल रहा है, लेकिन वो हकीकत में ज़मीन पर औंधे मुंह गिरता हुआ नज़र आएगा। इसलिए खुदा से दुआ है, खुदाया जैसा कि मौला चाहते हैं एक मिसाली माशरे के अंदर सुलह सफाई तहमुल और बर्दाश्त की सलाहियत होनी चाहिए। जैसा कि इमाम फरमाते हैं कि माशरे को खुद पसंदी, इंसान को खुद पसंदी से दूर रहना चाहिए। खुदाया हमें ऐसा बना दे कि हम खुद पसंदी से खुद को दूर रखें, माशरे को खुद पसंदी से दूर रखें, और हमारे अंदर ज़्यादा से ज़्यादा तहम्मुल बर्दाश्त की खुदाया सलाहियत अता फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन।